नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल आर गवर्नमेंट जॉब्स में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे जीके के टॉप 15 क्वेश्चंस जो कि बार बार गवर्नमेंट एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अगर आप किसी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। आप इस वीडियो में पूरे अंत तक बने रहें ताकि आप सारे क्वेश्चन देख पाएँ। और अगर आपको किसी क्वेश्चन का भी आंसर आता है तो आप उसे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। इससे आपका रिवीजन हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर ले और बगल में बेल आइकन जरूर दबा ले ताकि मेरा कोई भी नया वीडियो आप तक बड़ी ही आसानी से पहुंच सके। पहला क्वेश्चन है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र किस विषय से संबंधित है? तो आप सभी को इसका आंसर पता होना चाहिए दोस्तों। यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है वह राजनीति से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। बहुत सारे बच्चे एग्ज़ाम में इसका आंसर अर्थशास्त्र करके आते हैं, तो आप इसे ध्यान रखें। अर्थशास्त्र और राजनीति में कंफ्यूज ना हो। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन की ओर। हमारा दूसरा क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश किस आयु में सेवानिवृत्त होते हैं? तो आप सभी को इसका आंसर पता होना चाहिए दोस्तों। जो सर्वोच्च न्यायालय है उसके न्यायाधीश का रिटायरमेंट जो होता है वह 65 वर्ष की आयु में होता है। ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल करेक्ट है। बहुत बार हम इसे 65 वर्ष के जगह 70 वर्ष या फिर 62 वर्ष इन सारे ऑप्शनों को एग्ज़ाम में लगा के आते हैं। तो आप इसे याद रखें और ध्यान से देखें कि सर्वोच्च न्यायालय की जो रिटायरमेंट की एज होती है वह 65 साल होती है। हमारा अगला क्वेश्चन है, हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? तो हीराकुंड बांध जो है वह महानदी पर बना है। ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ बिल्कुल करेक्ट है। देखिए दोस्तों, जो बांध और नदियों से रिलेटेड क्वेश्चन है बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो सेंट्रल लेवल का एग्ज़ाम हो, रेलवे का एग्ज़ाम हो, एसएससी का एग्ज़ाम हो। किसी भी एग्ज़ाम में यह सारे क्वेश्चन देखने को मिल ही जाते हैं। तो आप इसे ध्यान से देखें और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसकी ट्रिक बनाऊं तो आप उसे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और अपना रिव्यू ज़रूर दे दोस्तों कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। अगर आप इसमें कुछ इम्प्रूवमेंट चाहते हैं तो हमें ज़रूर बताएं। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने फोर्थ क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो यह ऐसा क्वेश्चन है जिसका आंसर शायद ही किसी को आता होगा। इसका आंसर है 15 मार्च। 15 मार्च एक ऐसा दिन है जिसे हम लोग उपभोक्ता दिवस के रूप में मनाते हैं। तो आप इसे याद रखें। यह यूनिक क्वेश्चन है इसलिए एग्ज़ाम में इसके आने के चांसेस ज़्यादा है। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने फिफ्थ क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत का संविधान कब लागू हुआ? तो आप सभी को इसका आंसर पता होना चाहिए दोस्तों। जो भारत का संविधान है वह 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ और यह बन के तैयार हुआ था 26 नवंबर 1949 को। इसे बनने में टोटल कितने टाइम लगे दोस्तों? बार बार यह क्वेश्चन पूछा जाता है एग्ज़ाम में। तो इसे बनने में 2 साल 11 महीने 18 दिन लगे और यह 26 नवंबर 1949 को बन के तैयार हो गया और 26 जनवरी 1950 यानी 2 महीने बाद यह लागू हुआ। तो आप इसे याद रखें। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो जो हमारी संविधान सभा थी जिन्होंने संविधान बनाया उसके प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष थे वह थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, BR अम्बेडकर। ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। और यह क्वेश्चन इतनी बार रिपीट हुआ दोस्तों, मैं आपको क्या बताऊँ। अगर आप किसी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि यह क्वेश्चन बहुत बार एग्ज़ाम में रिपीट हुआ है। तो अगर आप नए हैं इस गवर्नमेंट जॉब एग्जामिनेशन फील्ड में तो आप इसे याद रखें, क्योंकि आने वाले जितने भी एग्ज़ाम होंगे आपके यह क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, मुद्रा राक्षस किसने लिखी? तो मुद्रा राक्षस जो है वह विशाख दत्त ने लिखी। ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल करेक्ट है। मुद्रा राक्षस की रचयिता है विशाख दत्त। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने 8वें क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, इंडिया हाउस कहाँ स्थित है? देखिए दोस्तों, यह एक ऐसा क्वेश्चन है जिसका आंसर बच्चे हमेशा गलत करके आते हैं, नई दिल्ली मार के आते हैं। लेकिन जो वाकई इसका आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी। जो इंडिया हाउस है वह लंदन में स्थित है।
और यह 1905 में बन के तैयार हुआ। तो आप इसे भी याद रखें। दोस्तों 1905 में और क्या हुआ था, 1905 में बंगाल विभाजन हुआ था। तो बंगाल विभाजन से रिलेटेड क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि बंगाल विभाजन जो है वह किस वर्ष हुआ था, तो वह 1905 में हुआ था। हमारा अगला क्वेश्चन है, पानीपत का दूसरा युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था। तो आप सभी को इसका आंसर पता होना चाहिए दोस्तों। जो पानीपत का दूसरा युद्ध है वह 1556 में हेमू के बीच और अकबर के बीच लड़ा गया था। हेमू और अकबर, तो आप इन दो नामों को याद रखें। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि पानीपत का जो पहला युद्ध है वह कब लड़ा गया था। तो पानीपत का पहला युद्ध 1526 में मोहम्मद लोदी और बाबर के बीच लड़ा गया था। बाबर जो दोस्तों है वह मुगल वंश का संस्थापक है, तो आप इसे भी याद रखें। जितने भी फैक्ट है दोस्तों, अगर आपको लग रहा है कि मैं बहुत ही तेज़ी से बोल रहा हूँ तो आप वीडियो को रिवाइंड करके देख लीजिए, आपको फिर से समझ में आ जाएगा। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने 10th क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, गाड़ियों के हेडलाइट में कौन सा दर्पण लगा होता है। तो दोस्तों आप सभी को इसका आंसर याद होना चाहिए। जो गाड़ियों की हेडलाइट होती है उसमें अवतल दर्पण लगा होता है। और बहुत बार क्वेश्चन आता है जो साइड मिरर होता है, जो हमारा रियर व्यू मिरर होता है, गाड़ियों के जो साइड में लगा होता है उसमें कौन सा दर्पण लगा होता है। तो आप इसे भी याद रखें, उसमें उत्तल दर्पण लगा होता है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, कृष्ण देव राय किसके समकालीन थे। तो आप सभी को इसका आंसर पता होना चाहिए दोस्तों। जो कृष्ण देव राय थे वह बाबर के समकालीन थे। ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ बिल्कुल करेक्ट है। बाबर के दरबार में कृष्ण देव राय जी हुआ करते थे। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने 12th क्वेश्चन की ओर। हमारा 12वां क्वेश्चन है, चौरी चौरा घटना के कारण किस आंदोलन को अचानक रोकना पड़ा। दोस्तों जो चौरी चौरा घटना हुई थी उसके कारण जो असहयोग आंदोलन है वह अचानक से रोकना पड़ा। ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ बिल्कुल करेक्ट है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने 13वें क्वेश्चन की ओर। हमारा 13वां क्वेश्चन है, नाभिकीय रिएक्टर में इनमें से कौन ईंधन का काम करता है। तो जो नाभिकीय रिएक्टर होता है दोस्तों उसमें यूरेनियम जो है ईंधन का काम करता है। ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ बिल्कुल करेक्ट है। आप इसे याद रखें क्योंकि यह रिएक्टर का जो क्वेश्चन है ऐसे बार बार एग्जाम में रिपीट होता है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने 14th क्वेश्चन की ओर। हमारा 14th क्वेश्चन है, गुलाम वंश का पहला शासक कौन था। दोस्तों जो गुलाम वंश है वह दिल्ली सल्तनत का पहला वंश है। तो यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जो गुलाम वंश है वह दिल्ली सल्तनत का पहला वंश है और इसका जो पहला शासक था वह था कुतुबुद्दीन ऐबक। जो ऑप्शन नंबर बी जो है कुतुबुद्दीन ऐबक वह इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। गुलाम वंश का पहला शासक कुतुबुद्दीन ऐबक था और यह 1206 से इसका राज 1206 से लेके 1210 तक चला था। तो आप इसे भी याद रखें। चलिए हम लोग बढ़ते हैं इस सेशन के आखिरी क्वेश्चन की ओर। हमारा आखिरी क्वेश्चन है, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी किसके शासनकाल में भारत आई। दोस्तों जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी वह अंग्रेज़ों की कंपनी थी और यही कंपनी से अंग्रेज़ जो है अपने कदम भारत में पसारने लगे। तो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वह जहांगीर के शासनकाल में भारत आई थी। कब आई थी? 1602 में। आप ईयर भी याद रखें दोस्तों, ये जो वर्ष है 1602, यहाँ से इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है भारत में आके अपना शासन जो है वह धीरे धीरे आगे बढ़ाने लगी। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि यह ज़्यादा बच्चों तक पहुंच सके और एग्ज़ाम में उनकी हेल्प हो। हम ऐसे ही वीडियो लाते रहते हैं दोस्तों, तो आप इसके लिए बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर लें। चलिए अगले वीडियो के लिए आप इंतज़ार करें, तब तक के लिए थैंक यू।